रेगिस्तान के एक छोटे से टीलों वाले गांव में एक बूढ़ी माँ अकेली रहती थी। उसका एकमात्र साथी था शेरू। हर सुबह माँ और शेरू मिलकर पास के सूखे कुएं से पानी लाते, फिर छांव में बैठकर सूखी रोटियां खाते। एक दिन आंधी आई, माँ गिर गई। शेरू दौड़कर गांव वालों को बुलाया। सबने मिलकर माँ को उठाया। तब से गांव वाले माँ की मदद करने लगे। शेरू अब भी हर रात माँ के सिरहाने बैठा रहता, जैसे कोई सच्चा बेटा। क्या आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया?